आजकल तो समझ ही नहीं आ रहा है कौन सा मौसम चल रहा है। जब सोने लगते हैं तो मच्छर काटने लगते हैं, और जब मच्छर काटने लगते हैं तो कंबल ओढ़ना पड़ता है, और जब कंबल ओढ़ते हैं तब गर्मी लगने लगती है, और जब गर्मी लगती है तब पंखा चलाना पड़ता है। जब नहाने जाते हैं तो गर्म पानी लेते हैं, और जब प्यास लगती है तो ठंडा पानी पीते हैं। पता नहीं क्या हो रहा है, लगता है कोनो मजे ले रहा है हमारे।